ये देखो भाई जादू, बादलों के बीच में से धूप निकल रही है, देखो थोड़ी थोड़ी सी। अगर आपको रोशनी दिख रही हो तो इसे कहते हैं जादू। बस तीन तरफ से रोशनी आ रही है, आप कहीं पर भी देखो। फोन घुमा रहा हूँ चारों तरफ, कहीं पर भी आपको रोशनी बादलों में तो बाहर आती नहीं दिखेगी, सिर्फ यहाँ के अलावा। देख रहे हो सूरज देवता छुपे हुए हैं, छुपे हुए। लेकिन यहाँ देखो कैसे मतलब रोशनी आ रही है बादल से बाहर, देख रहे हो। ये हो रहा जादू आजकल, ये है प्रकृति। जय श्री महाकाल।